वैभव शर्मा जी प्लीज पिकअप दैट कॉल। वैभव शर्मा जी आपका फ़ोन आया है। थोड़ी सी टाइम निकल कर फ़ोन को रिसीव करिए और बात करिए। बहुत ही ज़रूरी बात करनी है। प्लीज़ अपना फ़ोन को रिसीव करिए और बात करिए। प्लीज़ पिकअप द कॉल वैभव शर्मा जी, प्लीज़ पिकअप द कॉल प्लीज़।